हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi 8A Dual के बारे में। और आज हम बात करेंगे इसके साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशन के बारे में। ओके, सो वीडियो स्टार्ट करते। उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना है। साउंड प्रॉब्लम कैसे फिक्स करेगा, इस सबसे पहले तो आप लोग ये आइडेंटिफाई कर लीजिए कि प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर की है या फिर हार्डवेयर की है। ठीक है, फॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर स्पीकर ही ख़राब हो गए होंगे अपने फ़ोन की, तो उसके लिए तो फ़ोन को सर्विस सेंटर या फिर टेक्नीशियन को दिखाना पड़ सकता है। ठीक है ना, तो आप लोग को ये आइडेंटिफाई कर लेना है। और अगर प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर की, तो इसके लिए आप लोग अपने फ़ोन के अबाउट फ़ोन पे क्लिक करें, और अगर कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो फ़ौरन अपडेट करके प्रॉब्लम को फिक्स किया जा सकता है। या फिर अपने फ़ोन को आप लोग एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करें, प्रॉब्लम फिक्स होने के काफ़ी चांस है। और अगर सेटिंग्स में कुछ गलत एक्टिविटी है तो आप लोग इसको लॉन्ग प्रेस करें, ऐप इन्फो पे क्लिक करें, क्लियर डाटा पे क्लिक करके डाटा क्लीन करके भी प्रॉब्लम को फिक्स किया जा सकता है। ओके, सो ये तरीका है जिससे आप लोग अपने फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। जय माता दी।